हेलो दोस्तों, आज आपका स्वागत है कृषिका की रसोई में। आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे खांसी जुकाम का रामबाण औषधि। दोस्तों, मौसम ऐसा है कि हर को खांसी और जुकाम हो रहा है। इससे 3 दिनों में जुकाम छूमंतर हो जाता है। इसके लिए हम अमलतास और गुद्दे की फली के 2 पत्ते डालेंगे, सरना और गुलाब के फूल 1.5 मुट्ठी डालेंगे और 2 इलायची, 2 लौंग और 2 चम्मच सौंफ डालेंगे और इसे 1 गिलास पानी डालेंगे। 1 गिलास पानी को 1/4 गिलास पानी तक उबालेंगे। जब हमारा 1 गिलास चौथाई तक रह जाएगा तब हमारा काढ़ा तैयार होगा। अब हमारा काढ़ा तैयार हो चुका है। इसे हमें सोते टाइम लेना है, दोपहर को और रात को सोते टाइम लेना है। ये पीते हमें 1 घंटा सोना है। 15 मिनट में हमारा काढ़ा तैयार है और 3 दिनों में आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। बाय बाय दोस्तों, हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। आपका दिन मंगलमय हो और शुभ हो।